अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? खैर खैरियत है, ठीक ठाक हैं। ये देखिए जी, ये एक मेरा लकी केज है मेरा। मुकम्मल मैंने इसको कवर किया हुआ है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं आगे से पीछे से, ठीक है। ये प्लास्टिक डाला हुआ है मैंने, सही है, इसके ऊपर। और आगे से मैंने इस तरह बंद किया हुआ है, सही है, क्योंकि बेज़ुबान मखलूक है, सर्दी गर्मी इनको भी फ़ील होती है। अब ये सर्दी का मौसम है तो अंदर से मैंने इनको कैसे बंद किया हुआ, इधर आप देखें। ये आप देख रहे हैं दोस्तों, अंदर से माशाल्लाह से मैंने ऊपर बल्ब लगाया हुआ है, 100 वाट का बल्ब है। तो इसकी वजह से ये अंदर गर्म रहते हैं और खुश भी रहते हैं, सही है दोस्तों। ये तो आदी नहीं है पिंजरे के, ये तो खुले आदी हैं, लेकिन अब मजबूरी है। मौसम ऐसा है कि बारिश भी होती है वक्फे वक्फे से, और साथ में जो है सर्दी भी है, तो इनको मैंने यहाँ पे बंद रखा हुआ है, सही है। इनको बिल्कुल फील नहीं होता। ये इनके लिए मैंने रोटी भी रखी हुई है कूट के, सामने बर्तन रखे हुए हैं, एक में बाजरा है, ठीक है, और एक दूसरे में फीड है। तो ये खूब सुर में, खैर से, ठीक है दोस्तों। आज के लिए इतनी वीडियो थी, थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देनी थी कि भाई इस मौसम में कैसे रख सकते हैं हम अपने परिंदों को, ठीक है। जी तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई तो बिल्कुल मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, और अच्छे अच्छे कमेंट्स करें, ठीक है दोस्तों। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।